छींक का मतलब क्या होता है? कोई इंसान अगर छींक रहा था, उसका बेसिकली आप क्या मतलब समझे? शरीर क्या करने की कोशिश कर रहा है? कुछ बाहर फेंकने की कोशिश कर रहा है। हम्म, और बाहर फेंकने की कोशिश में छींक क्यों ला रहा है? क्योंकि आपका शरीर खुद ब खुद उसको बाहर नहीं निकाल पा रहा। तो ये एक एलर्जिक रिएक्शन भी होता है। मगर ये एक डिटॉक्स एस्पेक्ट का वीक होना भी सिंबलाइज करता है, दिखाता है। दूसरी बात, एक और चीज है जिसकी वजह से छींक आती है कि आपके शरीर में एक्चुअली एक रिलैक्सिंग फैक्टर, डिटॉक्स और रिलैक्सिंग फैक्टर दोनों एक ही साथ में मिले हुए हैं। ऐसे मान के चलिए कि जिसका भी एक्सेलेशन का स्ट्रेंथ अच्छा होगा ना, उसका डिटॉक्स भी अच्छा होता है। तो डिटॉक्स, एक्सेलिंग स्ट्रेंथ और रिलैक्सिंग स्ट्रेंथ, ये तीनों एक ही चीज से कनेक्ट किए जा सकते हैं। वो है एक्सेलेशन का स्ट्रेंथ, रिलैक्स करने का स्ट्रेंथ। ठीक है। डाय डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, जो ऊपर और नीचे वाला होता है ना, नीचे वाला जो डायस्टोलिक होता है। डिटॉक्स फैक्टर, डायस्टोलिक, रिलैक्सिंग स्ट्रेंथ, ये तीनों के तीनों एक्सेलेशन के साथ में कनेक्टेड है। तो अगर ये इसमें से कहीं पर भी वीकनेस आती है, सपोज करो आप, बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो कि मतलब किसी सोच को ना पकड़ के बैठ जाते हैं। ऐसे लोगों में शरीर को ढीला करने के लिए ना छींक लेके आता है। पिट्यूटरी फंक्शन को भी इंप्रूव करने के लिए एक चीज है, कैल्सिफिकेशन ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड। कैल्सिफिकेशन ऑफ पिट्यूटरी ग्लैंड के कारण होता क्या है, पिट्यूटरी हार्मोन्स रिलीज में तकलीफ आती है। तो हाइपोथैलेमस क्या करता है, टेम्परेचर इंक्रीज करता है और प्रेशर इंक्रीज करता है पिट्यूटरी फंक्शन लाने के लिए। छोटा मगज पीछे जो हाइंड ब्रेन होता है, वहीं पे पिट्यूटरी ग्लैंड है, हाइपोथैलेमस के पास में। हाइपोथैलेमस आपका टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए भी रिस्पॉन्सिबल है बॉडी का। तो बॉडी का टेम्परेचर भी कभी बढ़ाना हो ना, उस समय भी छींकें आती है, या फिर ढीला करना हो शरीर को, उस समय भी छींकें आती है। तीसरी चीज, पिट्यूटरी ग्लैंड में से हार्मोन रिलीज करना हो शरीर को, जो नहीं हो पा रहा है, तो भी छींक आती है। कई चीजों के साथ में एसोसिएटेड, मगर एक्सलेशन की स्ट्रेंथ वीक हो तो ज्यादा छींक आएगी। तो वो वाला पार्ट, हाँ, व्यान शक्ति इसको कहते हैं। व्यान शक्ति अगर आप बढ़ा लेंगे तो ये सेटल हो जाएगा।